Sai Ram children, how are you? I hope you are fit and fine. Saira ma'am, we are good ma'am, we are fit. Yes, nice to hear that. Very good. Now today is Monday and beginning of a new week. So let us start our week today. And ready for English class? I hope you are ready. So let us begin with Yes. chanting Omkaram three times. So please join your hands. Om. Yes. Sairam Yes. children. I know. Now go on with the class, and for that I need to share the screen. Children, it is a very short class today. You don't have much to do, and you are really going to enjoy this class. That much I can tell you. So let us see what we have today. Let me share my screen. Switch off your mic. A lot of noise is coming. When I need, I will ask you to switch it on. Put off your mic, please. Yes, thank you. Yes, I hope it has come, children. Can you just respond once? Yes, ma'am, it's showing. Okay, very good. Now let us see what we will do it today. We have done question answers, difficult word meanings, and difficult words, and the bookend exercise also. Now, today also, we will be continuing with that, and we have a lot of fun to do today. Okay? Now, I hope you can see the picture. Yes. Yes, Now, ma'am. yes. Now, we have to do in the picture. It is there in your textbook. You can do very well in your textbook, those who are having, and those who are not having, you can just draw a rough drawing like this by seeing this slide in your notebook, and you can do this. Okay, let us see what we have to do. This is saying use the picture clues to draw pictures of the day sky and the night sky in the windows. Color the pictures. Okay. Now, where are the windows? It is telling us that we have to show these clues. Where are the clues, first of all? How many words are there to see? Picture clues. Okay. This is one word, picture clues. And draw, then again, we have to draw pictures. With the picture clues, we have to draw the pictures of what? Day sky and the night sky. Okay, so four words we have to see here. First, the picture clues. I will tell you where it is. Then the draw the picture by seeing the picture clues. Then what picture? Day sky and night sky. तो आपको पिक्चर क्लूज देख के पिक्चर्स ड्रॉ करनी पड़ेगी. किस चीज की? डे स्काई की और नाइट स्काई की. वेयर आर द पिक्चर क्लूज? आई विल टेल यू नाउ. कैन यू सी दीज फोर? द स्टार, देन रेनबो, देन मून एंड सन. कैन यू सी दीज फोर पिक्चर्स ऊपर? Yes. यस. टॉप ऑन द राइट साइड फोर पिक्चर्स आर देयर. दीज आर द पिक्चर क्लूज. ओके, दीज आर द पिक्चर क्लूज. इनको देख के आपको यहाँ पे ड्रॉ करनी है. नाउ लेट अस कम टू द पिक्चर्स.
Can you see two pictures? दो pictures बने हैं. Can you see that? Yes. I hope you can. Yes. Now these are the windows. Okay. ये देखो curtains are hanging. Curtains हम कहाँ पे लगाते हैं बच्चों? Windows में ना. Windows पे ही तो लगाते हैं. Doors, windows. Doors and windows. Very good. तो ये windows है. और विंडोज अगर मान लो खुली है तो आपको विंडोज में से बाहर क्या दिखेगा? स्काई दिखेगा, डे स्काई दिखेगा और नाइट स्काई दिखेगा. तो डे स्काई में क्या क्या बना सकते हैं और नाइट स्काई में यहाँ पे क्या क्या बना सकते हैं, वो आपको ये पिक्चर क्लूज देख के बनानी है. लेफ्ट हैंड साइड सी, इट इज रिटन डे स्काई एंड दिस बॉय इज गेटिंग अप फ्रॉम द स्लीप. है ना, आप डे टाइम में ही तो उठ जाते हो ना नींद से. यू वेक अप फ्रॉम द स्लीप इन द डे टाइम, राइट? यस. एंड नाइट टाइम में आप क्या करते हो? सी द नाइट स्काई. नाइट टाइम में ये बच्चा क्या कर रहा है? ही इज स्लीपिंग. यस. सो दिस इज द नाइट टाइम. यहाँ पे नाइट स्काई होगा और यहाँ पे डे स्काई होगा. अच्छा, डे स्काई में देख के आप ये बताओ, आउट ऑफ दीज फोर थिंग्स two things will come in the day sky and two things will come in the night sky. So which two things will come in the day sky, you tell me. aap batao mujhe kaun si cheeze day sky mein dikhengi yahan se picture clues mein se. sun and rainbow. Very good. aur night sky mein aap bata do kaun si cheeze dikhegi yahan se. stars and moon. Yes, very good. So let me try to draw. Okay, आपको ऐसे draw करनी पड़ेगी इसमें. The sun first. Let me try to draw. Please excuse me if it is not good, because I am drawing in computer. आप अपने textbook में या notebook में अच्छे से कर लेना. Sorry. Okay, this is the sun. ये sun हो गया हमारा, smiling sun. And this rainbow. Rainbow को आप ऐसे बना सकते हो. Sky के corner पे rainbow दिख रहा है. Okay, ऐसे rainbow बना सकते हो. Rainbow जैसे color कर सकते हो. Like it is given here. Okay. Now the next is night sky. Night sky में आपने बताया, you told me we can see the moon and the stars. So let me draw the moon. ये night sky right side picture में आ जाइए. Let me try to draw the moon. This is the moon, as a moon, and these are the stars. Okay, can you see the drawing? It is not very good. आप मुझसे भी बहुत अच्छा बना सकते हो. Yes. तो आप ऐसे ऐसे पिक्चर क्लूज देख के यहाँ पे बना लेना ऐसे. सन और रेनबो डे स्काई में और स्टार्स और मून नाइट स्काई में. ओके, तो डे स्काई और नाइट स्काई हमारा कंप्लीट हो गया. और आपको कलर भी करना है. ओके, यू हैव टू कलर द पिक्चर. वेरी गुड, दिस इज डन. और एक थोड़ा सा आपके बुक में ही है, ट्रेस द रेन पैटर्न. ये तो बहुत ईजी है, आपको ये डॉटेड लाइंस में ट्रेस करने हैं. यू हैव टू ट्रेस द डॉटेड लाइंस. रेन्स कैसे होंगे? स्ट्रेट लाइन में गिरेंगे ऐसे ऐसे, इजंट इट? यू हैव टू ड्रॉ द स्ट्रेट लाइंस लाइक दिस वेयर द रेन्स विल फॉल. ओके, आपको ऐसे ट्रेस करना है. कैन यू डू इट? यस मैम. ओके, वेरी गुड.
Next, let us see the rhyming words. We will try to find out rhyming words or matching words according to these. Now, can you tell the words with me? Bride. Bride. Kite. Kite. Ride. Ride. Side. Side. And sky. And sky. Very good. Now let us see the rhyming words. Sky ke liye kya rhyming words? Same sound wale. Dry. Sky, dry. Dry. Yes. Next. Bride, pride. Bride, pride. Okay. Next word. Kite, sight. Kite, sight. Okay. What is sight, ma'am? Sight means koi jagah. Okay. Sight. The school was built in this side. Yani is jagah par school bani thi. Okay. Then is ride and guide. Ride, guide. Guide matlab marshalling karna. Okay. Guide matlab dikhana hame ki kaise koi kaam karna hai. To guide. Next is side, hide. Side, hide. Yes, hide matlab chup jana. Chupna. Chupna, okay? Next words are, let us say the words, cart. Cart. Chance. Chance. Dance. Dance. Past. Past. Part. Part. Okay. Let us see the rhyming words for these. Cart, dart. Cart, dart. Dart yani dart game hota hai. Ek game hota hai beta, jisme wo dart wheel jaisa rehta hai. और आपको ऐसे तीर जैसे एरो जैसे छोटे छोटे रहते हैं, आपको वो फेंक के निशाना लगा के फेंकनी पड़ती है. यू हैव टू थ्रो इट विद द एम इट एंड थ्रो इट इन द बोर्ड, डार्ट बोर्ड. ओके. यस मैम, आई हैव सीन इन फन फेयर. यस, वेरी गुड. जस्ट दैट. चांस, लांस. Lance. Yes. Lance means it is a kind of sword. एक तलवार जैसा weapon you can say. इसको fight करने में काम आता है. This is a toy weapon. No, it can be a toy weapon, लेकिन ये सच में भी एक weapon. Okay. वो पुराने दिनों में जब fight होती थी kings के लिए तब वो लांस यूज करते थे. लांस मतलब स्वॉर्ड ही होता है. स्वॉर्ड से थोड़ा पतला और लंबा होता है. ओके. आपने वो पता नहीं यू हैव सीन और नॉट, वो ओलंपिक में फेंसिंग होता है. आपने फेंसिंग एक गेम होता है, आपने देखा है? नो मैम. वो लंबे तीर जैसे लंबे लंबे तलवार से खेलते हैं और पूरा ड्रेस करके एक दूसरे को चुभाने की कोशिश करते हैं. टू पोक ईच अदर विद दैट, उसको कहते हैं फेंसिंग. उस गेम को वहां पे लांस यूज होता है. वो जो यूज करते हैं उसको लांस जैसा दिखता है वो. ओके. यू कैन अंडरस्टैंड. आप इतना जान लो कि ये तलवार जैसा वेपन है. ओके. यस मैम. ओके. नेक्स्ट इज डांस, ग्लांस. डांस, ग्लांस. ग्लांस मतलब थोड़े देर के लिए देखना. हम जैसे किसी ने हमें बुलाया, someone has called us and we are just turning and looking at that person, that is called taking a glance, seeing for a very short time. Okay. इसको कहते हैं. Yes ma'am, short view. Yes. Next is fast, last. Fast, last. Yes. And the last is part, tart.
part tart. Yes, tart ek kind of, it is a kind of dish. Okay, ek dish hai. Yes. बेक करके बनाते हैं, केक जैसे बेक करके बनाते हैं, और ये थोड़ा सा टैंगी फ्लेवर का होता है, इसको कहते हैं टार्ट। ये खाने की चीज है, ओके, दिस इज समथिंग टू ईट। तो दैट इज डन। एंड नाउ अभी मैं आपसे एक चीज पूछूंगी। डू यू रिमेम्बर द पोम वी आर डूइंग नाउ, वी हैव डन जस्ट नाउ? व्हाट इज द नेम ऑफ द पोम? You don't remember? It is called a kite. Okay. Yes, ma'am. Okay, kite matlab? Tell me the meaning. Hindi mein bata sakte. Patang. Patang. Very good. तो आपको पतंग उड़ाना आता है क्या? या आपके घर पे किसी को आता है? Yes, ma'am. मुझे आता है, ma'am. Very good. Do you like to fly a kite? Yes, ma'am. Yes. Now, how about... Yes, very good. It is a very enjoyable sport. But you should be careful while flying. हम ज़्यादातर छत से ही उड़ाते हैं, लेकिन छत पे कॉर्नर में आप चले मत आना. You must be careful while flying kite. How about making a kite? और आपके खुद के पतंग को उड़ाना, वो कैसा रहेगा? Let us check that. I will go a little fast with this. So fun activity, how to make a kite. तो हम यहाँ पे आज एक एक्टिविटी करेंगे. मैंने बोला था आपको बड़ा मजा आने वाला है आपके क्लास में, आज की क्लास में. Let us see what we have to do. तो materials for making a kite, हम आज पतंग बनाना सीखेंगे. Okay? Are you interested? Yes, ma'am. Very much. Okay. Very good. Now, आपको कोई कलर्ड पेपर कुछ नहीं चाहिए. आपको इस लॉकडाउन के टाइम पे कहीं दुकान नहीं जानी पड़ेगी. सबके घर पे न्यूज़पेपर होता है, राइट? न्यूज़पेपर से बन जाएगी अपनी काइट. ओके, सो व्हाट आर द मटेरियल्स? अ फुल शीट ऑफ पेपर, न्यूज़पेपर, 2 1/4 इंच राउंड वुलन डाउल्स. ओके, डाउल्स एक लकड़ी का मतलब छोटा सा स्टिक जैसा होता है, पतला सा. हम बाद में पिक्चर देखेंगे, समझ आ जाएगा. वो ऐसे लकड़ी की या बांस की छोटी सी स्टिक जैसी होती है. 1 24 इंच एंड 1 20 इंच. देन सीजर्स, पेंसिल, स्ट्रिंग यानी धागा, मास्किंग टेप और पैकिंग टेप यानी सेलो टेप भी कह सकते हो इसको, रूलर और यार्ड स्टिक आपको मेजर करने के लिए चाहिए, यार्न और रिबन्स यानी ये पतंग की टेल के लिए चाहिए, और लिटिल हैंड सॉ या ब्लेड से भी चल जाएगा, लेकिन ये आपको यूज नहीं करनी, आपके घर पे कोई बड़ा आपके लिए करके देगा. तो लेट अस सी द प्रोसेस फास्ट. डायरेक्शंस फॉर मेकिंग अ काइट. ये देखो, मैंने डाउल का बताया था ना, ऐसे डाउल्स होते हैं. आपको पिक्चर दिखा, कैन यू सी द पिक्चर? Yes, children, did you see the picture? Yes, ma'am. Yes. Yes, ma'am. The dowels. So, लकड़ी के ऐसे आपको सबसे अच्छा एग्जाम्पल कहाँ से मिलेगा? कुल्फी के जो स्टिक्स होते हैं ना, वो डाउल्स जैसे काम कर सकते हैं. ओके, या तो आप लकड़ी का टुकड़ा पतला का भी उठा सकते हो. एंड यू हैव टू मेक दिस नॉचेस. ये आप बड़ों से करवा लो. ओके, हैंड सॉ से या तो ब्लेड से भी बन जाएगा या कटर से भी बन जाएगा. पेन नाइफ या कटर होता है, उससे भी थोड़े थोड़े नॉचेस बना लो, ऐसे थोड़े से छील लो, बाद में पता चलेगा क्यों. लेट अस सी. स्टार्ट बाय कटिंग वुडन डाउल्स टू करेक्ट लेंथ, 24 इंच एंड 20 इंच आपको काटने पड़ेंगे. किड्स हेल्प मी टू मेजर डाउल्स विद यार्ड स्टिक and I cut myself with saw. लेकिन आपको नहीं करनी है ये काम, आपको पेरेंट्स से करवानी है. ओके, आई रिपीट, ये काम आप नहीं करोगे, कटर या ब्लेड आप खुद यूज नहीं करोगे. आपके घर में कोई भी बड़ा है या मम्मी है पापा है, उनसे कहना करके देंगे, आप बिल्कुल हाथ नहीं लगाओगे. ओके, बी गुड चिल्ड्रेन एंड लिसन टू मैम.
Then use your handsaw to make notches in both ends of your wooden dowels. Ask elders to make it. आप इसको नहीं हाथ लगाओगे. Next is lay the 24-inch dowel vertical and measure 6 inches from top, mark with pencil. ये देखो 24-inch वाला जो एक लंबा होगा, 24-inch यानी वो बड़ा वाला and 20-inch छोटा वाला. तो 6 इंच मेजर करके उसको पेंसिल से मार्क कर लो. Place the smaller dowel across the mark and form T shape. ऐसे T जैसे आपको T या तो क्रॉस जैसे आपको लगानी पड़ेगी. जहां पे पेंसिल से आप निशान बना रहे हो वहां पे छोटा डावल रख दो और आपको धागे से या स्ट्रिंग से दोनों को बांधने पड़ेगी. कैन यू सी इन द पिक्चर? यूज स्ट्रिंग टू रैप द डावल्स टूगेदर वेयर दे मीट. पे अटेंशन टू नॉचेस एंड द एंड ऑफ द डावल. यू विल वॉन्ट देम टू बी पैरेलल टू द फ्लोर. तो आपको नॉचेस बाहर की तरफ रखने हैं डावल पे. कैन यू हियर मी? यस यस ओके. नॉचेस बाहर की तरफ रखने हैं और ऐसे डावल्स को बांध देने हैं क्रॉस जैसा, ऐसे दिखने चाहिए. ओके नेक्स्ट लेट अस सी. नेक्स्ट इज प्लेस सम मास्किंग टेप ओवर स्ट्रिंग टू सिक्योर डावल्स. आपको ऐसे टेप लगा देना है धागे के ऊपर ताकि वो स्ट्रॉन्ग बन जाए, क्योंकि आपकी काइट तोड़ने वाली है. सो इट मस्ट बी स्ट्रॉन्ग. फिर आपको नॉचेस का काम पता चलेगा. रैप स्ट्रिंग ऑल अराउंड द काइट मेकिंग श्योर टू गो इन द राइट नॉचेस इन गोज राइट इन टू द नॉचेस. तो आपको ऐसे स्ट्रिंग से, फिर देखो ये फ्रेम है काइट का और ये धागे से आपको ये नॉचेस पे ऐसे ऐसे धागे डालने हैं तो ये एकदम सिक्योर हो जाएगा. ओके हैव यू अंडरस्टूड नॉचेस क्यों बनाए हमने? ताकि ये धागे उसमें फंसा के इसको ऐसे फ्रेम बन जाएगा और जहां पे चारों मिल जाते हैं वहां पे आप काट देना धागे को और एक्स्ट्रा जो सिरा है उसको बांध देना. Place a large sheet of newspaper on the large sheet of place your frame on top. Ice cream जो स्टिल ही वो तो इतनी लॉन्ग नहीं होती ना मैम. Can we join them? Yes, you can join them. You can put glue and you can join them, or you can put tape very nicely and join them. Okay, so the kite will fly, ma'am. Yes. या तो आप एक बेबी काइट भी बना सकते हो उस स्टिक के हिसाब से. एनीथिंग एंड प्लेस ऑन अ न्यूज़पेपर. आप ये फ्रेम को एक न्यूज़पेपर के ऊपर रख दो. कट अबाउट 1 inch आउटसाइड द फ्रेम टू मेक योर न्यूज़पेपर द सेम शेप. तो आप एक बड़े से न्यूज़पेपर के ऊपर इसको रख दो फ्रेम को और 1 inch ज्यादा करके काट लो इस शेप में, फ्रेम के शेप में, यानी डायमंड शेप में. फ्रेम तो अपना डायमंड शेप का बना है ना, तो आप डायमंड शेप में ऐसे पेपर को 1 inch बाकी रख के ऐसे काट लो. नेक्स्ट फोल्ड द एजेस ऑफ द न्यूज़पेपर ओवर द स्ट्रिंग एंड टेप देम डाउन सिक्योरली. देखो आप फ्रेम पर जो रखा था जो धागा, ये जो 1 inch ज्यादा आपने काटे थे उसको ऐसे रैप कर दो. ओके रैप करके ग्लू से चिपका दो और उसके ऊपर आप टेप लगा दो दूसरे, तो वो सिक्योर हो जाएगी. देखो कैन यू सी इन दिस पिक्चर डाउन पिक्चर? यस यस मैम. नेक्स्ट यस नेक्स्ट ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है ये वाला. कट अ पीस ऑफ स्ट्रिंग 24 इंचेस लॉन्ग, पोक होल्स इनटू द टॉप एंड बॉटम पॉइंट्स ऑफ द काइट, टाई वन एंड ऑफ द स्ट्रिंग टू द टॉप होल एंड वन एट द बॉटम होल, यूज सम टेप टू कीप इट सिक्योर. दिस इज द brindle of your kite. Tie your flying string to this brindle string to fly your kite. मैं आपको समझाती हूँ. ये देखो फ्रेम बन गया ना अपना. अब क्या करना है, अब हमें इसमें स्ट्रिंग डालने हैं ताकि हम पतंग को उड़ा सके. ओके तो स्ट्रिंग डालने के लिए क्या करेंगे, ऊपर की तरफ ऐसे फ्रेम में और ऐसा ही नीचे की तरफ फ्रेम में एक दो दो होल बनाएंगे. ओके होल बना के छोटे छोटे,
और उसमें से धागे हम उसमें से डालेंगे, और डाल के एक तो ऊपर की तरफ रहेगा और धागा जब उसमें से आ जाएगा तो उसको टेप से चिपका देंगे ताकि वो खुल ना जाए। और ऐसा ही सेम सेम हम नीचे की तरफ भी करेंगे, एक बनाएंगे वैसे होल और वहां से भी ये स्ट्रिंग वहां से बांधेंगे। और क्या करेंगे, ये बन गया हमारा ब्रिंडल, इसको कहते हैं ब्रिंडल, मुझे हिंदी वर्ड पता नहीं है इसका, तो ऐसे बन जाएगा ऐसे। और इसमें से अब हम अपने धागा दूसरे टाइप का धागा डालेंगे ताकि पतंग को उड़ा सके। यू विल गेट टू सी इन द नेक्स्ट पिक्चर। अब क्या बचा रहा, टेल। ये देखो काइट का हिस्सा दिख रहा है आपको, और दूसरा जो स्ट्रिंग जो बाहर आ रहा था ब्रिंडल बनने के बाद, वो वाला स्ट्रिंग है ये, कैन यू सी इट, इससे हम टेल बनाएंगे। ओके, टेल बनाएंगे इससे। यस मैम। ये देखो यहाँ पे आपको स्ट्रिंग दिखेगा, दिख रहा है ना, थोड़ा थोड़ा केयरफुली देखो। यस मैम, दिख रहा है ना, ये जब नीचे की तरफ आएगा तो ये वाला स्ट्रिंग इसका सिरा रहेगा, और यहाँ पे हम रिबन्स लगा सकते हैं ऐसे डिजाइन के लिए, तो ये टेल बन जाएगी सुंदर सुंदर। जब हमारी काइट उड़ेगी तो बहुत खूबसूरत लगेगी। तो हो गया ऐसा आपका काइट रेडी। नाउ यू आर रेडी टू फ्लाई द काइट। अब वो जो ब्रिंडल बना, ब्रिंडल में से बड़ा सा धागा फंसा लो, और जो रोल रहता है धागे की उससे आप उड़ा सकते हो। हम उसको मांजा कहते हैं, है ना, स्ट्रिंग स्ट्रिंग मैं बोल रही हूँ, एक्चुअली उसको हम हिंदी में मांजा कहते हैं। So can you see? Hurrah! See our kite is flying. Can you see the kite? Are you yes, ma'am. Sundar sa tail dekho, kitna sundar lag raha hai. Isn't it? Yes, ma'am. So we can make our own yes, kite like this and we can fly our kite. Dekho, ye aapne khud se banayi hai ghar pe. To ye bahut mazedar rahegi. Aap aise baithe baithe, aap weekend pe bhi kar sakte ho. या तो अगर आपको टाइम मिले तो वीक के बीच में भी कर सकते हो। यू कैन मेक योर ओन काइट एंड यू कैन फ्लाई इट। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे। आई विल कम बैक टू यू। यस नाउ चिल्ड्रन, टुडे हाउ डिड यू फाइंड द क्लास? आपको मजा आया क्लास में? Yes, ma'am. Very nice. Yes, very good. So, ऐसे ऐसे activities बीच में हमें करने चाहिए. Then you will feel, आप जब पतंग को उड़ाओगे बना के, फिर आपको लगेगा कि kite is so nice, it is flying in the sky. Okay, and you can see everything below it. तो आपको बड़ा मजा आएगा. आपको भी लगेगा उस boy की तरह poem में कि काश आप kite बन जाओ. Okay? Now with this good note, we end the class today with Shanti Bhag. So please join your hands. Om Shanti Shanti Shanti. Sairam children, meet you in the next video. Sairam ma'am. Yes.